Am I audible and visible? Is the class on? Okay. Let's start. So I have started this series where every day we are going to see some sets. So mostly these classes will be every day except maybe on Sunday when you have this test. So a new test series is also starting from next weekend. I'll give you the link shortly. Okay. So the test timings have changed from next weekend. So maybe we can have a class on Sunday too. So in these classes, we'll cover at least two sets daily and we'll try to cover maximum sets as possible. So the timing will be 7 p.m. on every day until further notice. Okay, let's start. Do you have any doubts regarding preparation? I'm just opening the PDF. Give me a moment. Okay, let's start with the first problem. It is based on a layout puzzle. Okay, so you have heard this topic, network and layouts. So this is the first question. Read the question. सी दो से ज्यादा सेट्स अगर आपके मॉक में नहीं हो पा रहे हैं तो आपको और प्रैक्टिस की जरूरत है ना. विद प्रैक्टिस ओनली दिस प्रॉब्लम कैन बी ओवरकम. प्रैक्टिस विद अ टाइमर, मतलब 1 घंटे में दो सेट्स तो बहुत ही कम है. एटलीस्ट इस स्टेज पे दिस मंथ 3 तो होने चाहिए, तो फिर हम लोग होप कर सकते हैं कि हम लोग अगस्त तक 5+ सेट्स तक जा सकते हैं. ठीक है, एट प्रेजेंट एटलीस्ट आपके 3 सेट्स आपको हो पाने चाहिए इन मॉक इन 1 आवर. उससे कम है देन यू हैव टू वर्क हार्ड, यू हैव टू वर्क ऑन द बेसिक्स.
सो इफ यू आर अ बिगिनर यू हैव टू स्टार्ट विथ वेरी वेरी बेसिक सेट्स है ना, कैट लेवल के सेट्स अभी से देखने लगोगे तो ऑब्वियसली नहीं होंगे. यू हैव टू स्टार्ट विथ वेरी वेरी एलिमेंट्री लेवल क्वेश्चंस, जो कि करके लगे कि ऐसे क्वेश्चंस तो कैट में नहीं आएंगे. ठीक है, वैसे वाले क्वेश्चन से आपको स्टार्ट करना है, लाइक बैंक लेवल या फिर इवन लेस देन दैट, सम एलिमेंट्री लेवल क्वेश्चंस. व्हेन यू आर एबल टू डू दैट, देन यू कैन प्रोसीड एंड लाइक इवेंचुअली यू विल गो टू कैट लेवल. These are the questions. Let's see them one by one. Yes, D2T is 6. And what about LR? यस, डेली होगी क्लास 7 बजे. One hour. It will be a 1 hour class daily. You can comment. Answers to nahi hai mere paas. Acha, answers hai shayad. जैसा पेपर अगर आता है तो फिर वहां पे 3 सेट्स करने से ही यू कैन गेट अ 98-99% काशीनाथ. वी आर सीइंग रैंडम प्रॉब्लम्स फॉर कैट प्रिपरेशन.
नहीं, कंप्लीट सिलेबस प्लस पे हो रहे हैं अभी, 11th से बैच स्टार्ट है। यहाँ पे सिर्फ मिसेलेनियस प्रॉब्लम्स डिस्कस करेंगे। सो ही नहीं, अभी जो आप क्लासेस कर रहे हो उसके बाद कॉन्सेप्चुअल कोर्स है जिसमें डीआई और एलआर दोनों के टॉपिक्स डिस्कस होंगे। 11th से स्टार्ट है लोकेश, और एक ऑलरेडी स्टार्ट हो गया है। मैं लास्ट में एक्सप्लेन कर दूंगी उसके बारे में, ठीक है? उसकी डिटेल्स मैं आपको लास्ट में दे दूंगी। स्पेशल क्लासेस का कोई बैच नहीं होता है, ये इंडिविजुअल क्लासेस है जस्ट टू गिव यू एन एक्सपीरियंस ऑफ प्लस क्लासेस। एंड दीज आर लिमिटेड इन नंबर्स, स्टिल आई हैव टेकन एन इनिशिएटिव। इस पूरे मंथ आई हैव क्लासेज, ऑलमोस्ट कम्प्लीट मंथ वी विल हैव क्लासेज एवरी डे फ्रॉम 7 to 8, वेर वी विल डिस्कस मिसलेनियस प्रॉब्लम्स। नो थ्रू, आई डोंट हैव अ यूट्यूब चैनल। No, Kashinath, we cannot do that. What's the point then? Okay, we'll start now. Let's see the questions. First question, mark your answers. Fine now. Okay, so Rahul, let us get done with the class. Last may I'll inform you about plus. Okay. So I couldn't see the poll. Okay, so the answer to this is option C. Let's see how. If the government wants to ensure that all motorists traveling from S to T pays the same amount, fuel cost plus toll combined, regardless of the route they choose, and the street from B to C is under repair. So B to C is under repair, that is not usable. Then a feasible set of toll charged in rupees at junctions A, B, C, D will be. Okay, so when will the motorist take the same road? If it is the same charges from any of the routes they take, right? It should be the same charges from any of the routes they take. So what are the different routes? It's SAT, SBAT, SDT. That's it. There are only three routes. This one, and this one. Okay, no, this one will also be there. SDCT will also be there. Okay, so we have total four routes. And what is given on the arrows? The value given on the arrows is the value of the fuel charge, and the toll charge you will have to find. So let us take the toll charge at A as small a, B as small b, C as small c, and D as small d. All right, now what will be the total charge in the route SAT? For the route SAT, what is the total charge? 9 plus 5, 14, plus the toll charge at A. So it is 14 plus A. At route SBAT, it will be 2 to 4 plus 5, 9, plus toll charge at A plus toll charge at B is equal to, in the route SDT, it will be 7 plus 6, 13, plus toll charge at D. And in this route, it will be 7 plus 1 plus 2, 10. 7 plus 1 plus 2, 10, plus
two toils are there, C and T. So these are the equations we get. So which of the following set of values given in the options are satisfying all these equations? So you can see if you put A as 0, if you put A as 0, D should be 1. If A is 0, D should be 1. Here A is 0, but D is 3. Sorry, D is 2. So this is not the correct answer. If you put A as 1, if you put A as 1, D should be 2, right? Because 14 plus A is equal to 13 plus D. So I'm checking from there. If A is 1, if A is 0, D should be 1. If A is 1, D should be 2. If A is 2, D should be 3. So we see here, if A is 2, D should be 3. That's why this is also incorrect. If A is 0, D should be 1, but it's 2. That's why this is incorrect. If we see here, if A is 2, D should be 3, not 1. So this is also incorrect. Hence, the correct answer is option C. So it was so easy, right? Try the next one. So guys, those who have joined now, this is a network question on network layout. So you can see that there are several ways of reaching from point S to point T. Okay, there are several ways. It is SAT, SBAT, SBCT, SDCT, and SDT. There are total 5 ways of reaching from S to T via ABCD. So what are given in the on the arrows are the fuel charges. The fuel charges. Also, they are telling that there should be some charges at these tolls. A, B, at these junctions, there will be some toll charges, but we don't know what is that. It is not given. So that is what you need to find based on the conditions. Try it. So we will have these classes daily at 7 p.m. यार दिया हुआ है ना इंफॉर्मेशन में क्या दिया हुआ है पॉइंट ए बी सी डी आर जंक्शंस इन द नेटवर्क और सिर्फ जंक्शंस पे ही टोल चार्ज होंगे इंफॉर्मेशन पढ़ो पहले आयुष व्हिच कोर्स आर यू टॉकिंग अबाउट There is a lot of difference, Divyani. Here we are just seeing the miscellaneous problems. This is just to give you a feel of how plus classes are like. But all the conceptual course, ek structured tarike mein, it is covered in plus. So at the end of this class, let us get done with these questions. I'll explain you in detail why you should join. What is the difference? What is the difference in comparison to offline classes? What is the difference in comparison to other classes? And how is it reasonable? Everything I'll explain you after the class. Okay. So Ayush, this is a special class. We don't cover any courses here. It's individual classes where I have just started a series from today. I'll be covering miscellaneous problems every day from 7 p.m. to 8 p.m. Yeah, so please wait till the end of the class. Let's finish the question and then we will discuss that, okay? Okay, mark your answers. Yes, Harsh, we had a question in 2017 paper on network. So these are all part of CAT syllabus. Kab kya pooch lenge, you don't know because syllabus is vast and we have only 4 sets each year from LR.
Okay, 4 plus 4, we can say slot 1 and slot 2. Only 8 sets. So, कौन से पेपर में कौन सा टॉपिक पूछ लेंगे, वी कांट से कुछ भी, मतलब कोई भी आपको बता नहीं सकता कन्फर्म कि ये टॉपिक तो आएगा ही. वी कैन जस्ट गेस मे बी बट नॉट टेल फॉर श्योर. वॉट हैपेंड, ओनली 66% हैव गॉट इट करेक्ट. क्या कर रहे हो? इफ द गवर्नमेंट वॉन्ट्स टू इंश्योर दैट नो ट्रैफिक फ्लोज ऑन स्ट्रीट डी, स्ट्रीट फ्रॉम डी टू टी, street from D to T, while equal amount of traffic flows through junctions A and C. Okay, D to T, there is no traffic this time. An equal amount of traffic is flowing from junctions A and C. Then a set of toll charged at junction, this is. So we have to take now both the routes together, SAT and SBAT. We have to take it together, SAT plus SBAT, we have to take it together, and SBCT and SDCT, we have to take it together. Why? Because, we want equal traffics at these two junctions, that's the condition. So when you equate these two equations, you'll see that only option C is satisfying the equations. Only option C will satisfy these equations. नेक्स्ट क्वेश्चन. सो ये जो है इक्वेशंस वो आपको करेक्टली फॉर्म करने हैं और उसके बाद आप ऑप्शन से चेक कर सकते हो, बस इतना ही करना है. नेक्स्ट क्वेश्चन करूंगी हर्ष, थोड़ा सा आई वॉज हेल्ड अप. आई एम ट्राइंग टू फाइंड समवन हु कैन डू दिस फॉर मी. Yes, we will discuss about the complete syllabus and how you should prepare all the details at the end of the class. So let's quickly finish the two questions so that we have enough time to discuss that. Then whatever doubts you have about the preparation, you can ask it at the end. Okay? Yes, we will see those type of sets also in these classes. If the government wants to ensure that all the routes from S to T get the same amount of traffic, so this time we have all five routes operational, you just have to equate them and figure out the answer. So you can say 14 plus A is equal to 13 plus D is equal to 9 plus A plus B is equal to 7 plus B plus C is equal to 10 plus C plus D. Okay, all five routes you can equate them by taking toll charges as A, B, C, D here. Okay, so if A is 0, D should be 1. If A is 1, D should be 2. If A is 2, D should be 3. From that only we can check. So it's A is 0 here, but D is 2 here. So no. A is 0 and D is 1. That works fine. A is 1, D should have been 2. No. A is 1, D is 2. So this is also fine. So the answer will be either 1 out of B and D. So we have to check more because anything can be the answer. So check this also then. What should be A? If A is 0, what should be B here? 14. To get the total 14, B should be 5.
So if a is 0, we should, okay, b is anyways 5 in both the cases. We cannot check that. Let's check for c. Okay, if c, b is 5, we need c as 2. Right? 7 plus 5 is 14 plus 2 is 7 plus 5 is 12 plus 2 is 14. But then, no, we are not getting any case here with c 2. So let's check the second case then, 1 and 2. If a is 1, b should be, okay, b should be 5. And b is 5 here. The total should be, okay, so it should be 3. The answer is option D, therefore. So it's just satisfying this all equation, that condition, that option. That's why that's the answer. Yeah, right. Next one. Yes, so those who have joined now, please wait. We are starting the new question in 2 minutes. Okay, answer this. Okay, so if the government wants to ensure that the traffic at S gets evenly distributed along the streets from S to A, S to B and S to D, then what are the possible sets of feasible set of toll charged? So you have to take all the routes that are passing through these tolls and then equate them. Okay, so so you can check that from the options, the correct answer will be option A when you equate the thing. Yes, Garima, but you had a doubt, right? Last May. SPCT. Okay, we have to take all only. जैसे हमने second question में किया था, उस stall से जितने भी routes pass हो रहे थे, उन लोगों को equate करना था. क्योंकि अगर हम लोग एक ही मतलब अगर जैसे SDT है, SDCT है. SBCT है, SBAT है और SAT है. तो आप देखो कि ये जो junctions है A, उससे दो roads pass हो रहे हैं, ठीक है. C से दो roads pass हो रहे हैं, ठीक है. D से दो और B से दो. So फिर आपको दोनों तरफ वो सारे roads लेने पड़ेंगे, तो फिर solve होगा. How is this question different from first question? This one or the previous one?
It is different because in the first one, the road B2C was not operational. The government wants to devise a toll policy such that the cost of commuters per trip is minimized. The policy should ensure that not more than 70% of the total traffic passes through junction B. The cost incurred by the commuter traveling from point S to T under this policy will be. Mark your answer. Okay, the answer is ₹10. You can see that the cost now through route SBCT is 7, SBAT is 9, SDCT is 10, SDT is 13, and SAT is 14. Okay, so if they want hence now 100% of the traffic flows through SBCT. Okay, suppose there are no toll charges, then since this is the minimum amount, all the traffic will flow from the route SBCT. But if they want to allow only like less 70% or less traffic through the junction B, then minimum charge should be 10 rupees. Minimum charge should be 10 rupees so that what will happen? The traffic will be distributed in these three routes. Okay, the traffic will get distributed in these three routes such that the complete 100% traffic will no longer be just from these two routes. Okay, just from junction B. Now it will also be from DNC. So that's why minimum 10%, minimum rupees 10 should be the charges. Is that clear? Wait, next question. यस रुचित, ये वाला क्वेश्चन खत्म करके एंड में डिस्कस करेंगे. जो भी आपके डाउट्स हैं प्रिपरेशन से रिलेटेड वो आप इस क्वेश्चन के बाद पूछ सकते हो. Okay, this type of question is called fill in the blank type of question, where you get an incomplete table and informations. You have to use the information and fill the table completely and then answer the questions. Okay, you'll find these type of questions in CAT paper. So this topic is important for CAT. Try it.
Done. जो भी रैंक्स बच रहे हैं वो एफ के रैंक होंगे. राउंड वन में कोई एक रैंक बचेगा, राइट, जो किसी को नहीं मिला होगा, दैट विल बी एफ रैंक. नो टू स्प्रिंटर्स गॉट द सेम रैंक इन एनी राउंड एंड नो स्प्रिंटर फिनिश्ड फर्स्ट फिनिश टू और मोर राउंड्स एट द सेम पोजीशन. इसमें क्या नहीं समझ में आया दीक्षा? इस टाइप के क्लूज में डाउट क्यों होते हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा. क्या लिखा है कि कोई भी दो लोगों को सेम रैंक नहीं मिल सकता किसी भी राउंड में, और फिर क्या लिखा है कि कोई भी एक जने को किसी भी दो या उससे ज्यादा राउंड में सेम रैंक नहीं मिल सकते. मतलब इसको अगर फर्स्ट मिल चुका है तो फिर से फर्स्ट नहीं मिलेगा, इसको अगर थर्ड मिल चुका है फिर से थर्ड नहीं मिलेगा, इस राउंड में अगर किसी को टू मिल चुका है तो किसी और को टू नहीं मिलेगा. दैट इज व्हाट इट मीन्स. रिफ्रेश योर पेज ईशान. हाय शिवम. गाइज आर यू डन? इट्स बीन मोर देन 10 मिनट्स. आई हैव गिवन यू द सेट. होगी ना, टॉप 5 नहीं थी ये टॉप 5 कहाँ पे लिखा है? टॉप 5 है ये. ओके, टॉप 5. फॉर ईच रो द लास्ट कॉलम ऑफ द टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स स्कोर्ड बाय टॉप 5 पर्सन इन ऑल द राउंड्स टेकन टुगेदर इज गिवन. ठीक है, तो जो भी रैंक हर राउंड में बच रही है वो एफ की रैंक है. 6 लोग हैं ना टोटल.
Okay, we'll start now. Odd number. क्यों नहीं आ सकता ऑड नंबर? ओके वी विल स्टार्ट दिस. अ लॉट ऑफ यू हैव डाउट आई कैन सी. कोई है जिसने सॉल्व कर लिया है? एनीबडी हु हैव सॉल्व्ड? हु गॉट रैंक वन इन राउंड वन? कैन यू आंसर दैट? ओके सो नो बडी हैव गिवन द राइट आंसर. कोई किसी ने भी राइट आंसर नहीं दिया, यानी कि नहीं हो पाया. देखते हैं, ठीक है, स्टार्ट करते हैं. तो ओके सो ए के 21 पॉइंट्स है. व्हाट इज गिवन? एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लू यहाँ पे दिया हुआ है. ईच स्प्रिंटर फिनिश्ड विद इन द फर्स्ट 3 पोजिशंस इन एग्जैक्टली 2 ऑफ दीज 4 राउंड्स. Each sprinter finished within the first 3 positions in exactly 2 of the 4 rounds, which means the ranks possible are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, right? For 1 point, for rank 1, the points are 10. For rank 2, it is 8. For rank 3, it is 6. For rank 4, it is 4. Rank 5, 2, and rank 6, 1, right? That is what is given. अब वो बता रहे हैं ये जो टोटल पॉइंट्स है वो कैसे आए, कोई 4 रैंक को ऐड करके, राइट? तो हर किसी का एग्जैक्टली 2 राउंड में, हर किसी का एग्जैक्टली 2 राउंड में इन 3 में से कोई 2 रैंक्स होंगे. मतलब क्योंकि ए के पास ऑलरेडी 1 है, ए के पास एक और रैंक होगा 2 और 3 में से. ए के पास दोनों 2 और 3 नहीं हो सकते, ठीक है? 21 टोटल पॉइंट है, जिसमें से 10 पॉइंट ऑलरेडी यहाँ पे मिल चुके हैं. रिमेनिंग 11 पॉइंट्स कैसे मिल सकते हैं? व्हाट इज द कॉम्बिनेशन आई कैन यूज? 8 पॉइंट्स, 2 पॉइंट्स एंड 1 पॉइंट, विच मीन्स रैंक 2, 5 एंड 6. एनी अदर पॉसिबिलिटी, एनी अदर कॉम्बिनेशन दैट विल गिव मी 11 पॉइंट्स? 6, 4 एंड 1. या 6, 4 एंड 1 ऑल्सो अकाउंट्स टू टोटल 11 पॉइंट्स. आई रिफ्रेश वंस. फाइन नाउ. ओके सो व्हाट इज द अदर पॉसिबिलिटी? 6, 4, 1. विथ 6, 4, 1, 6 पॉइंट्स मीन्स थर्ड रैंक. 6, 4. 4 points means fourth rank, and 1 point means sixth rank. Okay, so there are two possibilities for A. It can be 2, 5, 6, or 3, 4, 6. 2, 5, 6, or 3, 4, 6. These are the possible list of ranks, right? Possible list of ranks for A. Any doubt, anybody in this part? All right. Next, for B. Tell me what are the possible cases. So B already have the third rank, which means 6 points is already there. 22 minus 6 is 16. So for 16 more points, what can be the possible combination of ranks for B? For 16 points, we can go with 10 point, 4 point, and 2 point. That is 1, 4, and 5 rank. Any other possibility? Ruchit. 6 ऑलरेडी लिया हुआ है, फिर से 6 कैसे लोगे? रुचित, स्मिता, पूजा, जिन्होंने भी 8, 6, 2 बोला है, फिर से 6 कैसे लोगे? ऑलरेडी यहाँ पे 6 है ना. टू थ्री फाइव नहीं ले सकते, ऑलरेडी थर्ड रैंक इज प्रेजेंट देयर. क्लियर? You cannot repeat the same ranks in any round. That is what is given in third and fourth information, third and fourth clue.
ठीक है, अब नेक्स्ट वाला बताओ, सी के लिए जल्दी से बताओ कॉम्बिनेशन। सी के लिए सेकेंड रैंक ऑलरेडी है, यानी कि 8 पॉइंट्स ऑलरेडी है, 20 माइनस 8 इज 12। तो अगर हम एक रैंक 10 1 लेते हैं, यानी कि 10 पॉइंट्स, तो दो और रैंक क्या ले पाएंगे? कुछ नहीं ले पाएंगे, क्योंकि 12 चाहिए टोटल। तो यानी कि वन रैंक जो है वो सी के लिए नहीं होगा। तो क्या होगा, 3 लेना पड़ेगा, 3 यानी कि 6 पॉइंट्स, एंड फॉर अनदर 6 पॉइंट्स वी हैव टू गो विथ 4 एंड 5। एम आई नॉट ऑडिबल? रिफ्रेश कर, फाइन, ओके। नेक्स्ट वन फॉर डी, टेल मी फॉर डी। ठीक है, हर समय मेक श्योर करते जाना कि हर किसी का फर्स्ट 3 में से 2 रैंक्स होने चाहिए। जैसे कि आप देखो, ए के लिए या तो हम लोग 1 और 2 ले रहे हैं, या फिर 1 और 3 ले रहे हैं। बी के लिए 1 और 3 ले रहे हैं, सी के लिए 2 और 3 ले रहे हैं। ठीक है, फॉर डी 2 ऑलरेडी है, यानी कि 8 पॉइंट्स ऑलरेडी है। फॉर अनदर 11 पॉइंट्स वी विल गो विथ 3, 4 एंड 6। ओके, 6 पॉइंट, 4 पॉइंट एंड 1 पॉइंट। लास्ट फॉर ई, फॉर ई 4 पॉइंट्स ऑलरेडी है, 23 माइनस 4 इज 19। 19 और पॉइंट्स के लिए हम ले सकते हैं 1, 2 और 6। एनी अदर पॉसिबिलिटी फॉर ई? ठीक है, एक बार कॉम्बिनेशन निकाल लिए, अब आती है अरेंजमेंट की बारी। तो इनको अरेंज कैसे करेंगे? तो अगर आप देखो, बी को चाहिए 1, है ना, 1 रैंक सिर्फ बी और ई को चाहिए, और वो मतलब और कोई भी क्लू हमारे पास नहीं है। वी विल हैव टू जस्ट डू इट बाय हिट एंड ट्रायल, बाय जस्ट चेकिंग कि ये दो क्लूज को ध्यान में रखते हुए वी जस्ट हैव टू डू इट, कि इस राउंड में, इस कॉलम में कोई भी 2 रैंक रिपीट नहीं होने चाहिए, और रो में भी कोई भी 2 रैंक रिपीट नहीं होने चाहिए। इसको ध्यान में रखते हुए हमें टेबल को पूरा फिल करना है। तो बी और ई दोनों के लिए 1-1 रैंक जाना है, तो वो इस राउंड में जा नहीं सकता। वाई? बिकॉज इस राउंड में ऑलरेडी ए इज हैविंग रैंक 1। इस राउंड में जा नहीं सकता बी के लिए भी, ई के लिए भी, बिकॉज दे आर ऑलरेडी हैविंग रैंक 3 एंड 4 रेस्पेक्टिवली इन राउंड 3। ठीक है, तो बी और ई दोनों के लिए कौन से राउंड बच रहे हैं जहां पे रैंक 1 जा सकते हैं? राउंड 1 और राउंड 4। और दोनों के लिए दोनों पॉसिबल है, यानी कि we don't know for fixed, so we'll take 2 cases. In one case we will put the rank 1 here and 1 here for E. In the other case we'll put rank here for 1 here for E and here for B. So we are going to take 2 cases, 3, 4, 6, 2, 5, 6. Aur ab aap ye bata sakte ho ki A ke liye dono do combination mile, unme se kaun sa correct hai? किसी को लग रहा है 3, 4, 6 हो सकता है? A3 राउंड 1 बोल रहे हो आप? A के लिए ये कॉम्बिनेशन पॉसिबल ही नहीं है। क्यों नहीं पॉसिबल है? बिकॉज आप देखो कि क्योंकि सिर्फ 4 ही राउंड्स है, तो हर राउंड में किसी एक जन को ही 4th रैंक मिल सकती है। ठीक है, हर राउंड में किसी एक जन को ही 4th रैंक मिल सकती है, और सिर्फ 4 ही राउंड्स हैं, यानी कि सिर्फ 4 ही लोग हैं जिनको 4th रैंक अलॉट होगी। उनमें से एक ऑलरेडी ई है, ऑलरेडी ई हैव गॉट अ 4th रैंक, विच मीन्स ओनली 3 रिमेनिंग पीपल नाउ कैन गेट अ 4th रैंक। एंड वी सी दैट बी सी एंड डी हैव नो ऑप्शंस, दे हैव जस्ट 1 कॉम्बिनेशन, एंड इन दैट ऑल 3 ऑफ देम इज हैविंग अ 4th रैंक, which means A cannot have a 4th rank, because we have already got our 4 people who are going to have 4th rank. Therefore, this combination 3, 4, 6 have to be removed, and we have to stick to 2, 5, 6 for A. Clear? Thought hi to dena hai na? Thought nahi dene se kaise hoga? Chalo, fill karo ab ye 2 combinations hai, usko leke fill karenge. Ek bar B ko 1 aur E ko 1 idhar denge, ek bar ऐसे। ठीक है, अब बाकी चीजों को फिल करेंगे।
ई के लिए एक सेकेंड रैंक जाना है तो वो इस कॉलम में नहीं आ सकता बिकॉज ऑलरेडी टू इज देयर फॉर डी, सो इट विल गो हियर एंड सिक्स विल कम हियर. इन दिस केस टू इज ऑलरेडी हियर इन दिस कॉलम, सो इट विल बी सिक्स हियर एंड टू हियर. वी फिल फॉर ई कम्प्लीटली. नेक्स्ट फॉर बी कैन बी फिल इट? नो. सो वी सी दैट देर आर थ्री फोर्स दैट हैव टू बी फिल्ड फॉर बी सी एंड डी एंड दैट हैव टू डेफिनेटली गो इन डिफरेंट राउंड्स. ठीक है, तो किसी को राउंड वन में मिलेगा फोर, किसी को राउंड टू में मिलेगा, किसी को राउंड फोर में मिलेगा बी सी और डी में से, क्योंकि राउंड थ्री में तो ऑलरेडी फोर है. ठीक है, उसमें किसी को नहीं मिलेगा. सो वी सी देन एक फोर तो यहाँ पे आना ही पड़ेगा क्योंकि बी सी डी में से किसी एक को यहाँ पे फोर मिलने वाला था और यहाँ पे एक ही प्लेस बची थी, सो दिस फोर गोज हियर. ठीक है, अब ठीक है ये देख लो, ए का देख लो, टू और सिक्स ऑलरेडी इधर है इस कॉलम में, इसीलिए यहाँ पे क्या आएगा फाइव, और टू ऑलरेडी इधर है तो यहाँ क्या आएगा सिक्स और यहाँ आएगा टू. सो वी हैव फिल्ड फॉर ए ऑल्सो. इन दिस केस टू एंड सिक्स आर ऑलरेडी हियर, सो फाइव विल बी हियर. समझ में आ रहा है ना? आई एम गोइंग अ लिटिल फास्ट. सिक्स यहाँ पे, टू यहाँ पे, बस आपको ऐसे से चेक करना है कि कहीं पे भी आप रिपीट ना कर रहे हो. दैट्स इट, दैट्स द ओनली कंडीशन यू हैव टू चेक नाउ. और यहाँ पे एक फोर आना ही पड़ेगा बिकॉज एज आई टोल्ड यू हर राउंड वन टू और फोर में बी सी डी में से किसी ना किसी को फोर मिलेगा. सो यहाँ पे सिर्फ सी बचा था जिसके लिए एम्प्टी थी पोजिशन, सो वी पुट अ फोर देयर. अब बाकी कैसे सॉल्व करेंगे? तो अब देखो सी के लिए ऑलरेडी थ्री है इधर, तो थ्री नहीं रख सकते, फाइव इधर रखेंगे और थ्री इधर रखेंगे. अगर सी के लिए इधर थ्री रख दिया तो डी के लिए इधर थ्री नहीं रख सकते, इधर थ्री नहीं रख सकते, वी हैव टू कीप थ्री हियर फॉर डी. ऑल्सो फोर इधर नहीं रख सकते डी के लिए, सो फोर विल बी हियर एंड सिक्स विल बी हियर. अगर फोर इधर आ गया डी के लिए तो बी के लिए इधर होगा फोर और फाइव इधर. वी हैव गॉट वन कंप्लीट टेबल, इसमें भी ऐसे ही फिल करेंगे. तो क्या करेंगे यहाँ पे? डी के लिए देखो थ्री यहाँ नहीं रख सकते क्योंकि थ्री ऑलरेडी इधर है, तो थ्री इधर आएगा और सिक्स इधर आएगा. तो अब सी के लिए थ्री इधर भी नहीं आ सकता, इधर भी नहीं आ सकता, थ्री विल गो हियर एंड और क्या है फोर फाइव, फोर फाइव, तो फोर इधर ऑलरेडी है, फोर इधर आएगा, फाइव इधर आएगा. तो सिमिलरली बी के लिए यहाँ फोर आएगा और यहाँ फाइव आएगा. दैट्स इट. अब आप चेक कर सकते हो किसी भी केस में कोई भी रिपीटेशन जो है वो नहीं हुई है. प्लस अब हम लोग एफ को भी अलॉट कर सकते हैं. एफ की रैंक होगी इधर थर्ड रैंक बची है, इधर सिक्स रैंक, इधर फर्स्ट और इधर फिफ्थ. सो दीज आर द रैंक्स फॉर एफ. विल नाउ गो टू द क्वेश्चंस. फर्स्ट क्वेश्चन, हु गॉट द रैंक वन इन राउंड वन? सो वी कैन सी दैट इट कैन बी इधर बी और ई हु गेट्स द रैंक वन इन राउंड वन. देयरफॉर द आंसर इज डी, इनडिटरमिनेबल. हु वाज द लास्ट पर्सन टू फिनिश रेस टू? लास्ट पर्सन टू फिनिश रेस टू इज एफ. वॉट इज द सम ऑफ रैंक्स ऑब्टेन बाय एफ? सम ऑफ रैंक पूछा है, सम ऑफ पॉइंट्स नहीं. तो 3 प्लस 6 प्लस 1 प्लस 5 इज 15. इन हाउ मेनी राउंड्स डिड बी फिनिश अर्लियर देन डी? इन हाउ मेनी राउंड्स बी फिनिश्ड अर्लियर देन डी? सो इन दिस राउंड वी सी बी हैव फिनिश्ड फर्स्ट एंड डी हैव फिनिश्ड सेकंड, सो बी हैव फिनिश्ड अर्लियर देन डी. इन दिस वन बी हैव फिनिश्ड आफ्टर डी. इन दिस वन बी हैव फिनिश्ड अर्लियर देन डी. इन दिस वन बी हैव फिनिश्ड आफ्टर डी. सो द आंसर इज टू राउंड्स. दोनों टेबल से चेक करोगे आंसर यही आएगा, टू राउंड्स. ठीक है, सो दैट्स इट. वाज इट डिफिकल्ट? सी समझाने के बाद कोई भी क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं लगता, तो फिर प्रॉब्लम कहां पे आ रही है? आप एनालाइज नहीं कर पा रहे हो, इंफॉर्मेशन को समझना है कोशिश ही नहीं कर रहे हो. प्लीज ट्राई, ट्राई हार्डर. ऐसा मत सोचो कि नहीं हो पाएगा, कैट लेवल का है या डिफिकल्ट है, देख के ही लग रहा है, तो ट्राई नहीं करते हो. पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, पर इट वाज नॉट डिफिकल्ट एट ऑल, राइट? प्रत्युष, आपको ये मिल जाएगा, क्या बोलते हैं, पीडीएफ मिल जाएगा क्लास के बाद, और रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी. ऑल राइट, अब जो डाउट्स है फटाफट पूछ लो, देन वी विल एंड द क्लास. जो भी प्रिपरेशन रिलेटेड डाउट्स है फटाफट पूछो, 10 मिनट्स के लिए क्लास और ऑन रहेगी, उसमें मैं वो सब बता दूंगी एंड देन वी विल एंड द क्लास. ठीक है, टुमारो द क्लास इज एट सेम टाइम, 7 PM. सेम वी विल डिस्कस क्वेश्चंस रैंडमली ऑन डिफरेंट टॉपिक्स एंड डिफरेंट डिफिकल्टी लेवल. और तब थोड़ा टाइम पे ज्वाइन करने का कोशिश करो, सो दैट मिस नहीं हो, है ना, चीज़ें मिस हो जाते हैं स्टार्टिंग या बीच से ज्वाइन करते हो तो आपको भी परेशानी होती है.
कशिश ऐसा ऑफिशियली तो अलाउड नहीं है, पर कुछ लोग कर रहे हैं, तो हमें नहीं पता कि अन अकेडमी किस दिन इसके खिलाफ एक्शन ले ले, वी हैव नो आइडिया। तो इसलिए मैं आपको ये कंफर्म नहीं कर सकती कि हाँ आप जाके ले लो, फिर बाद में कुछ होता है तो मैं उसके लिए फिर रेस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। अच्छा, तो अब फटाफट मैं इन जनरल बता देती हूँ कि आपको क्या क्या टॉपिक्स जो है क्या क्या कवर करने हैं, क्या करना है, कैसे प्रोसीड करना है, कैसे प्रिपेयर करना है। जस्ट अ सेकेंड। ओके, आई विल गिव यू द सिलेबस ऑल्सो। वेट, कैट की तैयारी ऑलमोस्ट अभी शुरू की है, प्रिपरेशन कैसे करनी चाहिए? हाँ, दैट इज वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस नाउ। ठीक है, तो ओके ओके, सो वॉट इज द टैगलाइन? इज होप विल नॉट गेट यू अ गुड परसेंटाइल, प्लान एंड डिटर्मिनेशन विल डेफिनेटली कैन डू दिस। ठीक है, सो इफ यू आर प्लानिंग टू गेट अ परसेंटाइल अबव 90%, देन ऐसा नहीं हो सकता कि आप सिर्फ एक सेक्शन में या दो सेक्शन में अच्छे हो और एक को आप एकदम इग्नोर करके अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो और आप 90% के ऊपर आ जाएगा, ऐसा नहीं होगा। ठीक है, तो कोई भी एक सेक्शन को इग्नोर मत करो वाइल प्रिपेयरिंग, तीनों सेक्शन पे इक्वली ध्यान दो। जो सेक्शन एकदम वीक है उसको ट्राई करो कि धीरे धीरे बेटर करो एंड देन गुड, और जो सेक्शन ऑलरेडी अच्छा है, ऑलरेडी बेस्ट है, उसको उस पे भी, उसको भी ऐसा मत करो कि इग्नोर करो, उस पे भी और वर्क करो, ताकि वो क्या करेगा, वो आपकी परसेंटाइल को बूस्ट करने में हेल्प करेगा। ठीक है, वो आपकी परसेंटाइल को और बढ़ाने में हेल्प करेगा, तो उसको भी इग्नोर नहीं करना है। तो सेल्फ प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप सिर्फ क्लासेस देख रहे हो दिन रात और आप बोलोगे कि आपका अच्छा नहीं हो रहा, ठीक नहीं हो रहा, इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही है, तो नहीं आएगी, क्योंकि आप सिर्फ इनपुट ले रहे हो, सिर्फ सीख रहे हो, सिर्फ देख रहे हो, देखने के बाद समझ में आ रहा है पर खुद से सॉल्व नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि खुद से ट्राई नहीं कर रहे हो। बाद में क्लास के बाद जाके 2 सेट्स, खाली मैं बता रही हूँ, सिर्फ 2 सेट्स रोज कर लो। ठीक है, 15 दिन तक मेरी बात मान लो और फिर मुझे आके बताओ कि अगर इम्प्रूवमेंट नहीं आया तो मैं बताऊंगी कि मतलब, तो ऐसा होगा नहीं, ऐसा होगा नहीं। अगर आप 15 दिन खाली आप मेरी बात मान लो, रोज मतलब रोज, ठीक है, ऐसा नहीं कि 5 दिन किया और 6ठे दिन से फिर वही, ऐसा नहीं करना है। 15 डेज, ओनली फॉर 15 डेज यू फॉलो व्हाट आई एम सेइंग और फिर खुद से होते जाएगा। ठीक है, कहीं से भी करो यार, और कोई भी लेवल का करो, जरूरी नहीं है कि कैट लेवल का ही प्रैक्टिस करना है। ठीक है, कोई भी गूगल करो, कोई भी बैंक लेवल का क्वेश्चंस कर लिया, कुछ भी कर लिया, 2 सेट्स बस करने हैं डेली। ठीक है, कोई इजी सेट भी कर लो जो करके लगे अरे ये थोड़े ना कैट में आएगा और ये तो मुझसे आसानी से हो गया, वैसे वाले भी कर लो। कुछ भी करना है बट करनी है प्रैक्टिस, वो कंसिस्टेंसी चाहिए मुझे। यस, जो भी आप लोग के डाउट्स है अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं वही सब। ठीक है, तो हियर मी आउट दिव्यानी, आई टेल यू दैट ऑल्सो। वेट प्रत्युष, वेट, ओके। ठीक है, सो तो आपको अभी टाइम है, अभी आप इससे लेट नहीं कर सकते। ठीक है, मे ऑलरेडी 5 डेज आर गॉन। ठीक है, मे जून के अंदर आपका टारगेट होना चाहिए कि आप एक एक टॉपिक पिक कर करके उसमें इनफ इनफ सेट्स जो है वो प्रैक्टिस कर चुके हो। ठीक है, इंडिविजुअल सेट्स में, कैट लेवल के होना जरूरी नहीं है, बेसिक क्वेश्चंस, एलिमेंट्री क्वेश्चंस या फिर मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस, बस कैट लेवल भूल जाओ एक बार। इन 2 महीनों में आपको जितने हो सके वैसे सेट्स जो है प्रैक्टिस करने हैं, इसीलिए मैंने ये सीरीज भी इसको ध्यान में रखते हुए स्टार्ट की है। तो मे में ऑलमोस्ट डेली, कभी कभी हो सकता है संडे को क्लासेस नहीं हो, उसके अलावा ऑलमोस्ट डेली हम लोग ये क्लासेस रखने वाले हैं 7 PM को, जहाँ पे हम लोग मिनिमम 1 घंटे में आई थिंक 2 ही सेट्स पॉसिबल हो पा रहे हैं, 2 ही सेट्स हो पाएंगे। ठीक है, कभी हो सका तो, कभी एक कोई इजी सेट रहा तो 2 से ज्यादा सेट्स देख लेंगे। ठीक है, तो वो सब अभी देखो, 2 महीने का टाइम है, उसके बाद जुलाई से कैसे भी हो आपको मॉक स्टार्ट करने हैं। ठीक है, मॉक स्टार्ट करने ही पड़ेंगे जुलाई से, क्योंकि जुलाई से सिर्फ 4 मंथ्स रह जाएंगे, और 4 मंथ्स यानी कि 16-17 वीक्स के आसपास आपको मिलेंगे। हर हफ्ते अगर आप एक मॉक भी देते हो तो इतने मॉक्स तो आपको मिनिमम देने ही है,
तो हर हफ्ते एक भी मॉक, एक एक मॉक भी देते हो तो 16 to 17 मॉक्स हो पाएंगे. ठीक है, सपोज संडे को मॉक लिखा, मंडे को बैठ के उसका एनालिसिस करना है, कौन से क्वेश्चंस आप कर पाए, कौन से टॉपिक के कर पाए, कौन से टॉपिक के नहीं कर पाए, जो टॉपिक के नहीं कर पाए वो क्यों नहीं कर पाए. ठीक है, एग्जाम के बाद मतलब पूरा बैठ के उसको एनालाइज करो, जो टॉपिक्स पे नहीं हो पा रहे थे सेट्स वो फिर बाद में करने हैं, बाद में मतलब उस टॉपिक्स को वो पूरे हफ्ते रिवाइज करने हैं. और अगर आप एक हफ्ते में दो मॉक्स कर पा रहे हो दैट इज इवन बेटर. ठीक है, मिनिमम इतना करने, मैं मिनिमम चीजें बता रही हूँ, इससे ज्यादा आपको एक हफ्ते में दो मॉक लिखने हैं, तीन लिखने हैं, इट्स अप टू यू, इट्स अप टू यू. ठीक है, ज्यादा जितना कर सको उसकी कोई लिमिट नहीं है, पर कम से कम ये करो. ठीक है, और डेली प्रैक्टिस के लिए क्या कर सकते हो, एटलीस्ट 2 RC रोज प्रैक्टिस करो, एटलीस्ट 2 DILR सेट रोज करो. अब 2 से ज्यादा आप करोगे अगेन इट्स योर विश, मिनिमम इतने करने हैं, 10 से 15 क्वांट के क्वेश्चन रोज प्रैक्टिस करो. ठीक है, इतना किया तो हो जाएगा, एंड डेली मीन्स डेली, नॉट इवन अ सिंगल डे शुड बी स्किप्ड. ओके, नाउ विल टॉक अबाउट द सिलेबस. सो लॉजिकल रीजनिंग में लीनियर एंड सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट फ्रॉम डेटा अरेंजमेंट और कॉन्स्टेंट बेस्ड पजल, वी हैव सेवरल टॉपिक्स इनसाइड दैट, दैट इज मैचिंग पजल, लॉजिकल ग्रुपिंग, अरेंजमेंट एंड सिलेक्शन, ऑर्डरिंग एंड सीक्वेंसिंग, रैंकिंग, मिसलेनियस एंड मिक्सड पजल्स. तो ये सारे अलग अलग से पहले देखने हैं टॉपिक्स, क्योंकि कैट में जो होता है इस टाइप के आएंगे ज्यादा क्वेश्चन. क्या होगा, इनमें से 2-3 टॉपिक्स को मिक्स कर देंगे, आपको ऑर्डर भी करना है, मैच भी करना है, ग्रुपिंग भी करनी है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको ज्यादा कैट में देखने को मिलेंगे. पर उस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर पाने के लिए पहले आप इंडिविजुअल टॉपिक्स क्लियर करो, अपना इंडिविजुअल टॉपिक पे क्वेश्चन देखो. नेक्स्ट इज क्वांट बेस्ड लॉजिकल पजल्स. ठीक है, ये भी पजल्स ही होते हैं बट इसमें नंबर्स इन्वॉल्व होते हैं. वेन डायग्राम, 2, 3, 4 पैरामीटर. वेन डायग्राम पे क्या क्वेश्चन पूछ रहे हो, नॉर्मल वेन डायग्राम का क्वेश्चन हो जाता है, कैट लेवल नहीं हुआ था. हाँ, तो उसके लिए आपको फिर ये वर्क करना पड़ेगा इन कॉन्सेप्ट्स पे. वेन डायग्राम अभी 2, 3, और 4 पैरामीटर पे वर्क करना है, 4 पैरामीटर अभी तक आया नहीं है, पर मोस्ट प्रोबेबली वो आने वाले 1-2 साल के अंदर आपको आ सकता है वो क्वेश्चन, हाई चांसेस है. ठीक है, फिर एक कॉन्सेप्ट है मैक्सिमाइजेशन मिनिमाइजेशन, जो कि कैट में ज्यादातर पूछा जाता है. 2018 में जो सेट्स थे दोनों सेट्स इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड थे, तो ये भी क्लियर करना है. उसके बाद है गेम्स एंड गेम्स बेस्ड प्रॉब्लम्स और टूर्नामेंट बेस्ड केसलेट्स. ठीक है, फिर DI से डेटा टेबल, कैलकुलेशन बेस्ड, लॉजिक बेस्ड, डेटा केसलेट, सिंगल एंड मल्टीपल पाई चार्ट और मल्टी लेयर्ड पाई चार्ट, बार ग्राफ. ठीक है, अगेन सिंगल एंड मल्टीपल वेरिएबल्स, स्टैक टाइप, कैलकुलेशन एंड लॉजिक बेस्ड. नहीं, 4 पैरामीटर का 2018 का नहीं है कोई सेट, 4 पैरामीटर उसमें दिए हुए थे, पर फिर एक पैरामीटर को ऐसे दिखाया गया कि एक पैरामीटर बाकी 3 से कनेक्टेड ही नहीं थे, तो ऑटोमेटिकली वो क्वेश्चन 3 पैरामीटर का बन गया. ठीक है, तो वहां से हम लोग एक हिंट ले सकते हैं कि कभी भी वो एक 4 पैरामीटर का क्वेश्चन हमें दे सकते हैं आने वाले ईयर्स में, सो दैट वॉज लाइक अ हिंट. ठीक है, लाइन ग्राफ, वो भी ऑब्जर्वेशन बेस्ड, कैलकुलेशन बेस्ड, लॉजिक बेस्ड, स्कैटर्ड प्लॉट पे क्वेश्चन अभी आया है 2019 में. उसके बाद मोस्टली जो क्वेश्चन आएंगे वो इस पे बेस्ड होंगे, मिसलेनियस टाइप. ठीक है, जहाँ पे सिर्फ टेबल नहीं देंगे या सिर्फ बार चार्ट नहीं देंगे, सिर्फ सिंपल नहीं देंगे, मतलब उसको 2-3 डेटा टाइप को मिक्स करके क्वेश्चन देंगे, पर वो क्वेश्चन भी बहुत ईजी होते हैं. 2019 के पेपर में मैंने आपको दिखाया था सॉल्व करके. ठीक है, दिखने में कितने भयंकर थे वो क्वेश्चन, उसमें एक स्कैट ये वाला स्टैक बार चार्ट था 9 वैल्यूज का, उसके बाद एक टेबल भी था क्राइम्स बेस्ड, रिमेम्बर, पर फिर वो क्वेश्चन कितना ईजी था जब हमने सॉल्व किया था उसको, तो 2019 के पेपर में वो था. अगर आपने वो क्लास नहीं करी है तो आप स्पेशल क्लास में देख सकते हो, पुराने स्पेशल क्लासेस अगर आप देखोगे, हमने अप्रैल स्टार्ट में किया था वो क्लास. ठीक है, तो वो सब उस टाइप के सेट्स जो है वो ज्यादा पूछे जाते हैं, कैलकुलेशन बेस्ड मिसलिनियस प्रॉब्लम्स या फिर लॉजिकल बेस्ड मिसलिनियस प्रॉब्लम्स, जिनको हम लॉजिकल DIP बोलते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. और फिल इन द ब्लैंक्स टाइप, जो हमने जैसा कि आज देखा, जहाँ पे आपको एक इनकम्प्लीट टेबल देंगे और इन्फॉर्मेशन देंगे, आपको इन्फॉर्मेशन यूज करके टेबल को पहले फिल करना है और फिर क्वेश्चन को आंसर करना है. इसके अलावा ये रीजनिंग टॉपिक्स, अदर रीजनिंग टॉपिक्स भी है जो कि कैट के सिलेबस का पार्ट है, पर इनपे डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो नहीं पूछे जाते जनरली. पर अगर आप देखोगे 2018 में कोडिंग डिकोडिंग पे सेट था, 2019 में क्रिप्टो अर्थमेटिक पे सेट था, और 2017 में एक नेटवर्क एंड रूट्स पे सेट था. ठीक है, तो ये जो सेट्स थे ये ऐसे थे कि इसके लिए जरूरी नहीं था कि आपको इनका बेसिक्स करके ही जाने थे तो ही आप कर सकते थे. जो सेट्स थे वो नॉर्मल थे बिल्कुल, अगर आप उनको पजल की तरह लेते और जस्ट इंफॉर्मेशन को मानते हुए सॉल्व करते जाते तो वो आपसे हो जाते. ठीक है, तो ये हो गया
और बाकी मतलब ये सब जो टॉपिक्स है वो आपको काम आएंगे अदर एमबीए एंट्रेंस टेस्ट में। तो पर अगर आपको उनके लिए पढ़ना ही है तो बेटर है कि आप ये सब कैट के पहले ही एक बार कवर कर लो, ठीक है, ताकि अगर कैट में बाई चांस इनमें से कोई क्वेश्चन आ भी जाए तो यू आर प्रिपेयर्ड फॉर दैट। क्योंकि हो सकता है ब्लड रिलेशन का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यूज करते हुए वो लोग एक पजल का क्वेश्चन दे दें, तो अगर आपका ब्लड रिलेशन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है आप अटक जाओगे वो पजल में, उसको सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है। दैट्स व्हाई दीज टॉपिक्स आर ऑल्सो इम्पोर्टेंट, गो थ्रू देम बिफोर कैट ओनली, ठीक है। उसके बाद हाउ टू प्रिपेयर, सो वर्क ऑन कॉन्सेप्ट टॉपिक वाइज एज पर गिवन इन द सिलेबस। सिलेबस पूरा दे दिया है मैंने अच्छे से, उसको फॉलो करो, एक एक टॉपिक उठाओ और उस पर इनफ इनफ सेट्स जो है वो प्रैक्टिस करो, ठीक है। इसमें क्योंकि ज्यादा थ्योरी तो है नहीं, जो भी आप सीख सकते हो वो कैसे सीख सकते हो, कॉन्सेप्ट कहाँ से सीख सकते हो, कॉन्सेप्ट बेसिक क्वेश्चन से, एलिमेंट्री लेवल क्वेश्चन से, ठीक है। उसके बाद ये जो सेक्शन है वो ओवरनाइट नहीं सीखा जा सकता, मैं आपको कुछ ऐसा फॉर्मूला नहीं दे सकती कि आपको सडनली क्वेश्चन सॉल्व होने लगे, ऐसा नहीं होगा। सो द ओनली की टू दिस इज प्रैक्टिस एंड कंसिस्टेंट प्रैक्टिस, रोज प्रैक्टिस करनी होगी ताकि हम अपने ब्रेन को वैसे ट्रेन कर पाए वैसे सोचने के लिए, ठीक है, उसको ट्रेन करना पड़ेगा। ये ओवरनाइट चीज नहीं है, इसको ओवर टाइम ठीक करना है। तो इसलिए मैं बता रही हूँ 15-20 दिन तक रोज प्रैक्टिस कर लो और फिर मुझे बताना कि अगर चेंज नहीं आया तो, ठीक है। एंड अनदर थिंग इज डिटर्मिनेशन। डिटर्मिनेशन कैसे हेल्प करते हैं कि बीच में क्या होता है कि कई बार आप सही जा रहे हो, एकदम बढ़िया से सॉल्व कर रहे हो और एकदम करेक्ट जा रहे हो, पर बीच में आपका ड्यू टू लैक ऑफ कॉन्फिडेंस क्या होता है कि आपको लगता है नहीं ये तो रॉन्ग हो रहा है, ये तो नहीं हो पाएगा, ये तो आंसर नहीं आएगा इससे, तो आप क्या करते हो बीच में सेट को छोड़ देते हो। तो वो नहीं करना है, यू हैव टू बी डिटरमाइंड कि जो सेट दिया है आपको वो इस पर्पज से नहीं बनाया गया कि किसी से सॉल्व ना हो सके, वो सेट इसलिए बनाए ताकि सॉल्व हो सके, उसमें उसको सॉल्व होने की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो दी हुई है, यू हैव टू जस्ट यूज इट, ठीक है। सो यूज दैट करेक्टली एंड डोंट लीव द सेट इन बिटवीन, ट्राई टू फिनिश द सेट। सो फर्स्ट टारगेट इज कि आपको सेट्स जो है वो सॉल्व होने लगे, ठीक है, टाइमिंग पे बात पे काम करेंगे। अगर अभी सॉल्व ही नहीं हो रहा है तो टाइम का करोगे क्या, तो पहले वर्क करो सेट सॉल्विंग पे कि एटलीस्ट आप क्वेश्चन अगर पिक कर रहे हो तो वो आपसे सॉल्व हो पा रहे हैं। जब ये होने लगेगा उसके बाद आपको टाइमिंग पे वर्क करना है, मैं आगे आपको बता दूंगी कि कैसे करना है, ठीक है। ये फ्री वीडियो लेसन की लिस्ट है, तो ये पीडीएफ आपको क्लास के बाद मिल जाएगा और मैंने भेजा हुआ भी है ग्रुप पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हो सिटिंग अरेंजमेंट, कॉम्प्लेक्स डिटरमिनमेंट, ये सब टॉपिक जो है वो ऑलरेडी कवर्ड है मेरे फ्री वीडियो लेसन में। पर फिर इसमें भी लिमिटेड क्वेश्चन है, हर टॉपिक से आई थिंक आपको 6, 7, 8, 9, 10 इस टाइप से मिल जाएंगे सेट्स, ठीक है। और ये टी आई के भी ये बेसिक टॉपिक जो है वही कवर्ड है, जो मिसलेनियस वाले हैं वो कवर्ड नहीं है। और भी ऐसे वीडियोज के लिए आप चेक कर सकते हो, ये लर्निंग ऐप पे मेरी प्रोफाइल की लिंक दी गई है, वो चेक कर सकते हो, 1000+ टोटल लेसन है जहाँ पे कॉन्सेप्ट वाइज टॉपिक्स तो मैंने आपको दिखाई दिया लिंक, उसके अलावा पास्ट ईयर क्वेश्चंस और प्रैक्टिस सेट्स के भी लिंक है, ठीक है। और फिर ये सब है, और क्वांट के लिए आप चेक कर सकते हो भारत गुप्ता सर की प्रोफाइल, वैसे ही वीआरसी के लिए आप भाग्यश्री मैम की प्रोफाइल चेक कर सकते हो, उनके भी प्रोफाइल पे आपको ये सब जो फ्री वीडियो लेसन है वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो इनफ प्रैक्टिस सेट्स जो है सोर्सेज वो हम लोग ऑलरेडी प्रोवाइड कर रहे हैं, ओके। इफ यू वॉन्ट मी टू मेल द पीडीएफ आई विल डू दैट, यू कैन राइट योर मेल आई डी, आई विल डू दैट आफ्टर द क्लास। ओके, वो सब दे दूंगी मैं, आप मेल आई डी भेज दो, ठीक है। सो अन अकेडमी इज प्रोवाइडेड यू विथ प्रोवाइडिंग यू विथ इनफ फ्री सोर्सेज, टेक एडवांटेज ऑफ इट, ओके। बट फिर वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन स्पेशल क्लासेज एंड प्लस, नाउ आई विल टेल यू दैट। सो जैसा कि आप देख रहे हो वो वीडियो लेसन है, ठीक है। अगर आप एक बुक से पढ़ते हो तो बुक आपको बोल के नहीं पढ़ा सकती, ठीक है, तो बुक से आपको खुद पढ़ना पड़ेगा। वैसे ही उससे थोड़ा सा अलग है वीडियो लेसन, जो मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड करके डाल रखे हैं उसमें मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, ऑलरेडी वो रिकॉर्डेड है, उसमें भी आप इंटरैक्ट नहीं कर सकते हो। जो मैंने पढ़ाया अगर आपको वो समझ में आ जाता है तो ठीक है, अदरवाइज क्या करोगे, है ना। पर लाइव क्लास में क्या हो रहा है कि आप लाइव डाउट पूछ पा रहे हो, जो भी आपका डाउट है अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो वो आप लाइव क्लियर करवा पा रहे हो। और फिर यहाँ पे क्या होते हैं प्लस में, जैसे इसमें हम लोग सिर्फ मिसलेनियस प्रॉब्लम्स डिस्कस कर रहे हैं, तो जिन लोग के कॉन्सेप्ट्स वीक है वो लोग नहीं सॉल्व कर पा रहे हैं, राइट। तो प्लस में क्या होता है, हम लोग जो भी अभी मैंने टॉपिक्स बताए ये पूरा सिलेबस जो है वो मैं वहां पे कवर करूंगी इन डिटेल। हर एक टॉपिक पे हम लोग इनफ इनफ क्वेश्चंस जो है वो सॉल्व करेंगे क्लास में। क्लास के बाद मैं आपको सेट्स दूंगी सॉल्व करने के लिए,
मैं आपको बताऊंगी कि किस मतलब पूरा जो है एक एक क्या बोलते गाइडेंस आपको दी जाएगी प्रॉपर तरीके से कि ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो, इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है तो क्या करो, मतलब आप समझ रहे हो एकदम पूरा गाइड कराया जाएगा, आपके पीछे पड़ के आपको कराया जाएगा वहां पे. तो दिस इज द डिफरेंस. ठीक है, दिस इज व्हाई यू हैव टू गो फॉर अन अकेडमी प्लस. इफ यू आर अभी तक अगर आपके जो ओवरऑल स्कोर है वो 80 या लेस है मॉक्स में ओवरऑल स्कोर, ठीक है, तो आई थिंक यू शुड थिंक अबाउट गोइंग फॉर प्लस, क्योंकि ऑलरेडी वी आर 1 week into May. ठीक है, आज से सिर्फ ऑलमोस्ट 6.5 months बचे हैं. तो अभी भी अगर आपके 80 से कम स्कोर आ रहे हैं ओवरऑल, देन डेफिनेटली यू शुड थिंक अबाउट गोइंग फॉर दिस क्लासेस. ओके, एंड ये बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, 15,750 फॉर अ ईयर. दिस इज नॉट वेरी बिग अमाउंट इन कंपैरिजन टू अगर आप खुद से प्रिपेयर करके सपोज आपको एक कॉलेज मिलता है, और अगर आप सपोज आपने ये 15,750 रुपए इन्वेस्ट किए और आपको एक बेटर कॉलेज मिल जाता है, तो आप समझ रहे हो ये जिंदगी भर का सवाल है. इट विल मेक अ लाइफ लॉन्ग डिफरेंस, बिकॉज MBA इज नॉट जस्ट अ डिग्री, इट इज एन एक्सपीरियंस. आप कहाँ से पढ़ रहे हो, दैट इज ऑल्सो वेरी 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 इंपॉर्टेंट. इसीलिए यू कैन थिंक अबाउट इट, क्योंकि एक थोड़ा सा भी बेटर कॉलेज कैन हेल्प यू गेट अहेड लाइक इन टर्म्स ऑफ योर पैकेज ऑल्सो, इन टर्म्स ऑफ योर एक्सपीरियंस ऑल्सो, एंड दैट एक्सपीरियंस नोबडी कैन टेक अवे फ्रॉम यू थ्रू योर एंटायर लाइफ. ओके, सो दैट इज समथिंग डिफरेंट, राइट? इतना मतलब अगर आप इतना प्लानिंग कर रहे हो एक कॉलेज, एक अच्छा कॉलेज पाने के लिए, देन आई थिंक दिस इज नॉट टू बिग अ इन्वेस्टमेंट. आप इस पर रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट चेक कर लो, उसके सामने ये अमाउंट बहुत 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 छोटा लगेगा. ठीक है, तो सोच लेना. तो अनअकैडमी और ऑफलाइन कोचिंग में क्या डिफरेंस है वो भी मैंने यहाँ पे दिखा रखा है, कि यहाँ पे 20+ एजुकेटर्स का आपको एक्सेस मिलेगा. तो अगर आपको किसी से नहीं समझ में आ रहा, तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है, या फिर ऐसे नहीं होगा कि आपके पैसे वेस्ट हो गए, आप स्विच कर सकते हो और किसी और से पढ़ सकते हो. ठीक है, जबकि अगर ऑफलाइन क्लासेस में इतने पैसे लेने के बावजूद आपको एक फिक्स बैच में डाल दिया जाता है, समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो ठीक है, ठीक है, चेंज नहीं होता वहाँ पे. और ये लोकल कोचिंग है. ठीक है, लोकल मतलब लोकल, आप जो भी सिटी में है उसके हिसाब से. अगर वो इंस्टीट्यूट का बहुत नाम भी है, तो वहाँ पे ऐसा तो नहीं हो रहा ना कि पूरे सारे उस कोचिंग में एक ही एजुकेटर आ रहे हैं पढ़ाने, ऐसा तो नहीं हो रहा है ना. कोचिंग का अगर बहुत नाम भी है, तो भी जो आपके एरिया में जो कोचिंग है उसके हिसाब से एजुकेटर्स वहाँ पे आपको मिलेंगे. सो दैट इज वन थिंग. बट यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑल इंडिया से बेस्ट एजुकेटर्स आपको एक प्लेटफॉर्म पे पढ़ा रहे हैं, और सबको मतलब आपको अपने घर पे बैठ के कहीं से भी जो टॉप एजुकेटर्स है अपने सिटी के वो आपको पढ़ा रहे हैं. सो दैट्स द थिंग. उसके बाद सेक्शनल एंड फुल लेंथ मॉक भी आपको इंक्लूडेड है इस कोर्स में, और आपका जो कम्यूटेशन जो ट्रैवलिंग में टाइम सेव हो रहा है वो आप सेल्फ प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हो. और अगर आप कोई क्लास मिस करते हो, तो यहाँ पे तो गई वो क्लास, यहाँ पे आपको कोई टीचर बैठ के फिर से नहीं बताएगा कि उस क्लास में क्या हुआ था. इंडिविजुअली एक बच्चे को कोई नहीं बताएगा, पर यहाँ पे आपको एज इट इज रिकॉर्डिंग मिल जाती है, पूरी की पूरी क्लास आप एज इट इज वापस देख सकते हो कुछ भी मिस किए बिना. एंड एवरी फोर्थ क्लास इज अ डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास. कोई भी कोर्स हो किसी भी एजुकेटर का, हर चौथी क्लास यहाँ पे डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास होती है, जहाँ पे आप ना सिर्फ अनअकैडमी से रिलेटेड डाउट, बल्कि अगर आप बाहर भी आपने कोई मॉक ले रखा है या फिर कोई बुक से सॉल्व कर रहे हो, तो उसका भी आप स्क्रीनशॉट लेके या पिक्चर लेके रख सकते हो, और आप कोई भी डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास में आके वो डाउट पूछ सकते हो. ठीक है, सो दीज आर द बेनिफिट्स. और ये कोई बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं है अगर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट, रेट ऑफ इन्वेस्टमेंट देखेंगे, तो रिटर्न ऑफ ऑन इन्वेस्टमेंट देखेंगे तो. ठीक है, तो ये देख सकते हो, फॉर 1 ईयर इट इज 15,750 एंड फॉर 2 ईयर्स इट इज 18,900. इसमें आपको 52 मॉक्स आएंगे, क्योंकि मॉक्स यहाँ पे पर वीक का हिसाब है मॉक का. तो ये सारे ऑप्शन है, 1 month, 3 month, 6 month, 12 month एंड 24 months. तो अगर आप पर वीक जाते हो मॉक के लिए, है ना, तो पर वीक यानी एक महीने का कोर्स के लिए जाओगे तो 4 ही हफ्ते आएंगे, 4 मॉक मिलेंगे. 3 हफ्ते के कोर्स के लिए जाओगे, 3 महीने के कोर्स के लिए जाओगे तो 12-13 हफ्ते आएंगे, 13 मॉक मिलेंगे. 6 months के कोर्स के लिए जाओगे तो 26 मॉक, 12 months के कोर्स के लिए जाओगे तो 52 weeks आएंगे, 52 मॉक्स मिलेंगे, और 24 months के लिए 104 मॉक्स मिलेंगे. 24 months का भी आप देख लो, सिर्फ 18,900. 2 साल की प्रिपरेशन आपको इतने में कौन कराएगा, वो भी 104 मॉक के साथ. आप अगर अभी देखोगे, आई डोंट वॉन्ट टू नेम द एनी ऑर्गेनाइजेशन, बट अगर आप कोई भी क्लासेस का मॉक्स अगर आप जाके देखोगे, वो भी मतलब अच्छा मॉक एक आपको 5,000 के नीचे नहीं आएगा. और उसमें आपको कितने मॉक्स देते हैं, 25 से 30 मॉक. तो यहाँ पे आपको 104 तो मॉक ही दे दिया 18,900 में. ठीक है, तो नो, दिस इज द फाइनल प्राइस, नो, दिस इज इंक्लूसिव ऑफ GST. इट इज इंक्लूसिव ऑफ जी. ओके, यू आर टॉकिंग अबाउट दिस. ओके, हाँ, प्लस GST.
सो दैट्स वॉट. तो आप देख लो, कंपेयर कर लो, बल्कि क्लासेस तो आप समझ लो फ्री में ही मिल रहे हैं. 3 महीने में आपको मिलेंगे कितने मार्क्स हो गए, 13 के आसपास, 13 के आसपास होंगे 3 महीने में. जितने हफ्ते आएंगे उतने. तो कैसे होते हैं कि सेक्शनल मॉक और फुल लेंथ मॉक है वो अल्टरनेट वीक्स होते हैं. जैसे कि अभी लास्ट वीक जो गए हैं वहां पे सेक्शनल मॉक था, अपकमिंग वीक एक फुल लेंथ मॉक होगा. और मॉक के बाद भी ऐसा नहीं कि आपको खुद छोड़ दिया एनालिसिस करने, बकायदा एनालिसिस की क्लासेस होती है. हर एक सेक्शन की अलग अलग एजुकेटर्स जो टॉप एजुकेटर्स है वो लोग एनालिसिस की क्लासेस लेते हैं आपके लिए, ठीक है. तो ये सब कुछ मतलब पूरी फैसिलिटी दे रहे हैं, ठीक है. आपके अकॉर्डिंग क्लासेस होते हैं. जैसे कि अभी जो ऑलरेडी एनरोल्ड बच्चे थे उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि उनको कॉन्सेप्चुअल कोर्सेज करने हैं, पर कुछ लोग थे जिनको एकदम रात का टाइमिंग चाहिए था, जो लोग एम्प्लॉयड है, और कुछ लोग थे जिनको थोड़ा आफ्टरनून टाइमिंग चाहिए था. तो आप देखो कि मैंने अकॉर्डिंग टू द डिमांड यहाँ पे मैंने 2 कोर्सेज रखे हैं मई में, ठीक है, जिन दोनों में ही हम लोग बेसिक कवर करेंगे, पर थोड़ा थोड़ा अलग रख दिया स्केड्यूल, ठीक है, और अलग अलग टाइमिंग पे कोर्सेज है. तो एज पर कन्वीनियंस वो ज्वाइन कर सकते हैं. फिर ऐसा नहीं कि जिन्होंने पिछले महीने ऑलरेडी कॉन्सेप्चुअल कोर्स कर चुके हैं उनके लिए, उनको मैंने छोड़ा नहीं है, उनके लिए प्रैक्टिस कोर्स रखा है. तो इस तरह पूरा मतलब क्या आप देख सकते हो, ठीक है, जो भी है सब आपके सामने है. तो ये पूरा मई और जून का शेड्यूल है. ये जो एक कोर्स हम लोग जून में मई में स्टार्ट कर रहे हैं, ये मैं June 3 तक फिनिश कर रही हूँ, और उसके बाद इसमें एडवांस क्वेश्चन देखेंगे एक प्रैक्टिस कोर्स में. और ये जो कोर्स है वो पूरा 30 जून तक चल रहा है. जैसे कि मैंने बताया 30 जून तक हमें ट्राई करना है कि हम पूरा सिलेबस कवर कर चुके कर सके, तो वो हम लोग करेंगे यहाँ पे. आप देख सकते हो लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट पे भी अलग क्लास है और सर्कुलर पे भी अलग क्लास है. और फिर बिफोर डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास मैंने एक गैप रखा है. क्यों? क्योंकि जो मैं इनमें क्वेश्चन दूंगी वो आप इसी क्लास की टाइमिंग पे, अगर आपको अलग से टाइमिंग नहीं मिल रहा है प्रैक्टिस का, तो आप इसी क्लास के टाइमिंग पे आप अज्यूम करोगे कि क्लास है और इस टाइम पे ये क्वेश्चन सॉल्व करोगे, और फिर वो आप डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास में क्लियर करा सकते हो, ठीक है. तो ये पूरा मतलब ये तो सिर्फ 1 महीने का शेड्यूल है. ऐसे ही क्लासेस चलेंगे पूरे कैट तक. प्रैक्टिस कोर्स हर महीने चलेगा जिसमें लेवल जो है वो बढ़ता चला जाएगा, ठीक है. सो दीज आर द थिंग्स. और आपको ये सब्सक्रिप्शन लेने के लिए जो कोड यूज करना है वो ये कोड है, डोंट फॉरगेट टू यूज दिस, ठीक है. और भी काफी कोड जो है वो आपको मिल जाएंगे. सेम आपको कोड से 10% डिस्काउंट ही मिलेगा. अनअकैडमी के काफी सारे कोड्स है जो आपको मिल जाएंगे, और एडुकेटर्स के कोड है जो आपको मिल जाएंगे. पर अगर आप मेरा कोड लेके ज्वाइन करते हो, सो आई विल एंश्योर कि मैं आपको पर्सनली गाइड कर सकूं थ्रू आउट योर कैट प्रिपरेशन, ठीक है. 11th में से जो स्टार्ट है उसका टाइमिंग है 4:30 to 6 PM. ठीक है, ये सेम जो हम लोग इसमें कवर कर रहे हैं वही हम लोग इसमें भी कवर करेंगे. इफ दिस टाइम इज इनकन्वीनियंट टू यू, यू कैन गो फॉर दिस वन 9 to 10:30 PM. इसमें भी वही कवर करेंगे, पर इसमें हम लोग लाइन से ट्राई करेंगे कि बेसिक, मॉडरेट और एडवांस कवर कर सके क्वेश्चंस टॉपिक बाय टॉपिक. और इसमें क्या होगा कि बेसिक और मॉडरेट पहले कवर करेंगे, और एक एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कोर्स होगा जिसमें भी टॉपिक वाइज हम लोग एडवांस सेट्स देखेंगे. हाँ, वो तो 30 जून को ही खत्म हो रहा है, 30 जून को खत्म हो रहा है वो वाला. और इसके बाद जो अदर रीजनिंग टॉपिक्स मैंने आपको बताए वो हम लोग 1st week of July में देख लेंगे, ठीक है. और उसके बाद प्रैक्टिस कोर्स भी आप एक उस पूरे मंथ आप प्रैक्टिस कोर्स भी अटेंड कर सकते हो. तो 3 months में मतलब आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियरिंग हो जाएगा, एक प्रैक्टिस कोर्स भी हो जाएगा, और क्या बोलते हैं वो अदर रीजनिंग टॉपिक्स भी कवर हो जाएंगे. उसके बाद से आप बस अपना प्रैक्टिस करते रहो एवरी वीक. नहीं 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 नहीं, इट्स फॉर एवरीथिंग. ये 15,750 आपको सिर्फ TILR के लिए नहीं देने हैं, ये तो मैंने अपना बताया है. ये आपका हर पूरा कैट प्रिपरेशन का है, ठीक है, पूरा कैट प्रिपरेशन का है. और क्या बोलते हैं इसमें आपकी, अगर आप बेस्ट है कि अगर आप 1 year कोर्स के लिए जाओ, अगर आप कैट के अलावा अदर MBA एंट्रेंस भी लिख रहे हो तो फिर बेस्ट है कि आप 1 year वाले कोर्स के लिए जाओ, क्योंकि कैट के बाद हम लोग के पास डेडिकेटेड कोर्सेज होंगे. जैसे कि ZAT आने वाला है, तो ZAT के पहले से एक कोर्स होगा सिर्फ ZAT के लिए, जहाँ पे ZAT की पूरी प्रिपरेशन डिटेल में कराई जाएगी तीनों सेक्शंस की. फिर जैसे CMAT आने वाला है तो उसकी प्रिपरेशन होगी, NMAT, SNAP, IIFT, TISNET, MHCET, ये सब कुछ कवर होगा, ठीक है. कुछ 10-12 एग्जाम्स होते हैं कैट के बाद, वो सब कुछ कवर करेंगे. ZAT के मॉक नहीं मिलेंगे, पर जैसे कि मैंने बताया कि वो जो कोर्सेज होते हैं, एक एक कोर्स है, ठीक है. अब सपोज ये मेरा ये 1.5 महीने तक चलने वाला कोर्स है जो 11 से यहाँ तक जाएगा,
तो उस कोर्स में क्या होगा, बीच बीच में आपको लाइक आफ्टर फाइव फाइव सिक्स सिक्स क्लासेस ऐसा क्या होगा, बीच बीच में आपको कुछ वो मिलेंगे क्विज, ठीक है, मॉक के अलावा भी आपको ये सब मिलते हैं क्विज। क्विज में क्या होता है, टू चेक योर अंडरस्टैंडिंग, लाइक थोड़े थोड़े लेसन्स के बाद आप अपनी अंडरस्टैंडिंग चेक कर सको, उसके लिए क्विज रखते हैं हम लोग। तो वो वैसे ही जैट के कोर्स में आपको क्विजेस मिलेंगे, ठीक है। तो ये क्विजेस जो होते हैं वो तो अनलिमिटेड, तो कंटेंट की तो कोई कमी नहीं है। अगर आप जो पीडीएफ हम लोग लेते हैं वो अगर आप सारा मिला के जेरोक्स कराओगे तो एक एक महीने का आपका बुक से ज्यादा का आपका पीडीएफ हो जाएगा, बुक से ज्यादा आपका कंटेंट इकट्ठा हो जाएगा। तो इतना मटेरियल जो है वो आपको मिलता है, प्रैक्टिस क्वेश्चंस की कोई कमी नहीं होगी, क्लासेस में तो करा ही रहे हैं, क्लासेस के अलावा बाहर आई एम ट्राइंग, ठीक है, काफी लोग हैं जो लोग इस पिछले मंथ से कर रहे हैं, पिछले मंथ उन्होंने कॉन्सेप्चुअल कोर्स अटेंड किया था और उन लोगों को बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, कुछ लोगों को क्वेश्चन समझ में ही नहीं आ रहे थे क्लास में, पर विद टाइम अभी परसों ही किसी का मैसेज आया है कि विद टाइम नाउ ही हैव इम्प्रूव्ड फाइनली, ठीक है, लाइक आई वर्क्ड वेरी हार्ड ऑन दिस गाय, सो बिकॉज ही वाज नॉट बीइंग एबल टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, ठीक है, क्लासेस आ रहा था पर उसको नहीं हो पा रहा था, उसको समझ में नहीं आ रहा था। सो देन आई हेल्प्ड हिम कि कैसे वो और बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट कर सके एंड देन फाइनली ही हैव गॉट थिंग्स इन प्लेस, ठीक है। मॉक्स सिर्फ कैट के लिए होंगे पर बाकी एग्जाम्स के लिए आपके पास क्विजेस होंगे, सो दैट विल ऑल्सो बी कवर्ड, डोंट वरी। नहीं नहीं क्विज विल बी इन क्विज फॉर्मेट, क्विज आप ऑनलाइन दे पाओगे। ठीक है, फिर क्विज से रिलेटेड जो अगर डाउट होंगे क्वेश्चन में वो आप फिर डाउट क्लैरिफिकेशन क्लास में पूछ सकते। ठीक है, सो दिस इज फॉर ऑल द सेक्शंस, ऑल द एग्जाम्स, फॉर ऑल द एग्जाम्स ऑल सेक्शंस। सो इफ यू आर राइटिंग एनी एग्जाम अदर देन कैट, बेटर गो फॉर अ वन ईयर कोर्स, क्योंकि आपको इसमें 52 मॉक्स भी मिल जाएंगे। अगर आप नहीं लिख रहे हो देन यू कैन गो फॉर अ 3 or 6 month, क्योंकि फिर उसमें मॉक्स भी कम मिलेंगे। तो एक चीज देख लो कि जो 2000 सॉरी जो ये 6 month कोर्स है और जो 12 month कोर्स है उसमें आप अगर डिफरेंस देखोगे तो वो ज्यादा नहीं है, सिर्फ 3150 का डिफरेंस है और इसमें आपको 26 एक्स्ट्रा मॉक्स मिल रहे हैं और 6 महीने की एक्स्ट्रा क्लासेस भी मिल रही है, जिसमें कैट के बाद भी GDPI और अदर MBA एंट्रेंस एग्जाम्स का प्रिपरेशन भी कवर हो जाएगा। तो सिर्फ 3100 के लिए आई डोंट थिंक दैट यू शुड लेट इट गो। अगर आप अदर एग्जाम्स की प्रिपरेशन भी कर रहे हो देन इट्स बेटर टू गो फॉर अ 12 month कोर्स, ठीक है, दिस इज जस्ट अ सजेशन, अगेन इट डिपेंड्स ऑन यू। Clear? Okay, don't forget to use the code and jinhone bhi mail send kiya hai, I'll just mail them after the class the PDF. So you can take it from there. Okay, I've taken a screenshot of the mails. I'll send you the PDF after the class. Or if you have any doubt, you can reach out to me. Yeah, Abhishek, I have just now explained everything, all the syllabus. Aap ek bar PDF le lena class ke baad, aur ya fir recording dekh lena. ठीक है, दोज हु ऑलरेडी हैव माई कॉन्टैक्ट वो लोग कॉन्टैक्ट करके ले लो वहाँ से PDF, ठीक है, मेल मत भेजो आप लोग, इट्स अ टास्क टू सेंड मेल्स। ओके अभिषेक, प्लीज वॉच द रिकॉर्डिंग और टेक द PDF, यू विल गेट इट फ्रॉम देयर। ऑलराइट, वी विल एंड दिस क्लास हियर, आई सी यू टुमारो अगेन एट 7 PM, बाय। ठीक है, ये यहाँ पे लिंक भी दी गई है जो कोर्सेस स्टार्ट होने वाले हैं उसकी। ऑल राइट, सो वी विल एंड दिस क्लास हियर, थैंक यू, ऑल द बेस्ट।